बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद सफदर। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल महरिया डेयरी फार्म। दोस्तों 5 अप्रैल 2024 बरोज़ जुम्मतुल मुबारक। तो आज हम कार्गो की वीडियो अपलोड कर रहे हैं। तो 2 बछड़ियाँ थी माशाल्लाह, प्योर जर्सी में और एक प्योर अमेरिकन फ्रीजियन, दोनों गब्बन थी। ये जो आपके सामने है जर्सी 3 मंथ की गब्बन थी और जो प्योर अमेरिकन फ्रीजियन है वो 5 मंथ की गब्बन थी। आज से 3 दिन पहले मैंने वीडियो लगाई थी, उसी वीडियो पे जानवर अल्हम्दुलिल्लाह सेल हो गए थे। तो ये कहाँ जा रही हैं, किसने ली हैं और कितने पे सौदा हुआ है, सारी डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो आपने पूरी वॉच करनी है। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है और पेज को फॉलो करना है। दोस्तों मैं बेहद मशकूर हूँ भाई अब्दुल्ला साहब का, जो बखर से हैं। उसने हमसे ये बछड़ी परचेज़ की है, ख़रीदी है गबन। अल्लाह उनके नसीब में करे, अल्लाह उनको पीना चौना नसीब करे। हम उनके बेहद मशकूर हैं, जो हम पर इतना एतमाद करते हैं, भरोसा करते हैं। हम भी जान उनके पूरे बाएतमाद तरीके से उनकी कार्गो करवा रहे हैं, उनकी लोकेशन तक भिजवा रहे हैं। दोस्तों ये 5 मंथ की गबन बछड़ी है भाई, जलाल साहब ने हमसे ली है बन्नू से। ये उनके लिए कार्गो करवा रहे हैं, बन्नू तक ये जा रही है। हम उनके भी बेहद मशकूर हैं, जो हम पर इतना एतमाद करते हैं, भरोसा करते हैं। टोटल पेमेंट हमें उसने भेज दी थी, भाई अब्दुल्ला ने भी और भाई जलाल ने भी। हम दोनों के बेहद मशकूर हैं, जो हमारी वीडियो को लाइक शेयर करते हैं, हम उनके भी बेहद मशकूर हैं। तो ऐसे जानवर ख़रीदने के लिए, प्योर ब्रीड के एनिमल्स ख़रीदने के लिए आप मेरे डेयरी फार्म का विज़िट भी कर सकते हैं। लोकेशन जो है हमारी वो ज़िला लिया शहर फतेहपुर है और ऑनलाइन भी परचेज़ कर सकते हैं। गारंटी के साथ जानवर आपकी लोकेशन तक हमारा पहुँच सकता है। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कर दिया करें दोस्तों के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिया करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़, अल्लाह आपको खुश रखे। पाकिस्तान जिंदाबाद।